दोस्तों, क्या आपको पता है कि सुपर कार या तो लैम्बोर्गिनी जैसा कार, कोई भी बड़ा बड़ा कंपनी का जो वीआईपी कार्स वगैरह होता है, सुपर कार वगैरह होता है, इसका कभी भी आपको टीवी पर या तो कोई भी फोन पर आपको एडवर्टाइज या तो कोई भी स्पॉन्सर देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों, इसका मतलब ये है कि ये जो खरीदने वाला है, इनके पास इतना टाइम नहीं है स्पॉन्सर एडवर्टाइज देखने का। इससे आपको पता चल गया होगा कि जो सुपर कार्स वगैरह खरीदता है वो कितना बड़ा इंसान है, जिसके पास टीवी देखने का भी समय नहीं रहता। तो दोस्त, आप भी ऐसे मेहनत करते रहो और अपना लक्ष्य को, सपना को पूरा करते रहो।